नमस्कार। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे हम किसी अपने पुराने सबवूफर को रिपेयर कर सकते हैं। तो होता क्या है कई बार कि काफ़ी टाइम तक हम अपने सबवूफर को यूज़ कर रहे होते हैं। कई वजह हो सकती हैं कि हमारा सबवूफर जो है वो जगह जगह से अजीब अजीब से नॉइज आने लगे, जैसे खर्र फर्र झर्र टर्र, या फिर किसी भी फुस फस, ऐसे कुछ अजीब अजीब सी आवाज़ें हमें अपने सबवूफर से सुनाई दे सकती हैं। और उसके पीछे रीजन यही होता है कि जो वाइब्रेशन होता है वो इतना ज्यादा स्ट्रांग होता है कि वो इसके जो पार्ट्स इसके अंदर हम यूज करते हैं बनाते वक्त सबवूफर को, वो सारे पार्ट्स जो होते हैं वो कहीं ना कहीं से लूज होने लगते हैं। तो जैसे कि इसके अंदर के वायर हो गए, इसके स्क्रू हो गए, या इसका जो भी वुडन स्ट्रक्चर है उसकी जो फिलिंग है वो हो सकता है कि लीक हो गई हो। तो कई सारे रीजन होते हैं। तो वो समझने के लिए हमें इसे खोलना पड़ेगा। तो जब हम अपने पुराने सबवूफर को खोलते हैं तो हमें समझ में आता है कि भैया इसमें समस्या कहां पे थी। अभी उसके जो स्पीकर है उसके अंदर, पहले तो उसको खोल के बाहर निकाल लेते हैं। निकालने के बाद हम उसको अलग से सुनेंगे कि क्या उसके अंदर कुछ फर्र खर्र आवाज आ रही है, तो मतलब स्पीकर में इशू है। तो अगर स्पीकर में इशू निकलता है तो स्पीकर को रिपेयरिंग की जरूरत है, और अगर स्पीकर में इशू नहीं निकलता है तो कहीं ना कहीं बॉक्स में इशू हो सकता है। तो वो सारे के सारे एस्पेक्ट्स क्या क्या हो सकता है वो सारे के सारे मैं आज यहां पे कवर करने की कोशिश करूंगा। तो यहां पर मेरे पास ये एक पैसिव बैंड पास सबवूफर है जो कि काफी पुराना है। आज करीब इसको मेरे ख्याल से 17-18 साल पहले मैंने लिया था। बीच में एक बार मैं इसे ऑलरेडी रिपेयर कर चुका हूं। कुछ बेसिक चीजें हैं जो आप खुद भी रिपेयर कर सकते हो घर पे। अगर आप थोड़ा बहुत भी स्क्रू वगैरह खोल लेते हो तो आप भी एक हद तक रिपेयर कर सकते हो, लेकिन एक हद के बाद रिपेयरिंग फिर बाहर जाकर के जो स्पेशलिस्ट होते हैं उन्हीं से करानी चाहिए। तो मैं आज इस वीडियो में वो सारे टॉपिक्स कवर करूंगा जो आप अपने घर रहते सबवूफर को ठीक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं पहले तो आप लोगों को वो नॉइज एक बार सुना देता हूं कि वो क्या है एग्जैक्टली। तो नोटिस किया आपने एक भर झर जैसा हल्का हल्का कुछ इसके अंदर से नॉइज आ रहा था, और इसको जो अभी ये भर झर है इसको अभी हम खोल के ठीक करेंगे पूरी तरीके से, जितना भी मैक्सिमम अपने लेवल पे कर सकते हैं। तो जैसा कि अभी हम यहाँ देख सकते हैं कि इसको खोलने के लिए पहले तो हमको तो ये सारे स्क्रूज खोलने होंगे। तो अब मैंने इसके सारे स्क्रूज हटा दिए हैं, आप देख सकते हो। अब इसको मैं खोलता हूँ तो ये पूरा इजीली निकलता नहीं है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे स्पीकर्स की वायर्स जो हैं सोल्डर की हुई हैं, तो वो जब तक डिसोल्डर नहीं करेंगे तब तक हम इसको ढंग से खोल नहीं सकते। तो मैं पहले इनको डिसोल्डर कर लेता हूँ। तो अभी मैंने डिसोल्डर कर दिया है, तो ये आप देख सकते हो वायर्स निकल गए हैं और ये यहाँ से डिसोल्डर हो चुका है। ये मैंने पहले रिपेयर किए थे। ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये रबर जैसा कुछ लिक्विड बहा हुआ है। तो बेसिकली मैंने इसमें रबर एडेसिव लगा दिया था। हुआ ये था कि ये जो स्पीकर है ये यहाँ से और इस रबर के बीच में से एक दूसरे को छोड़ दिया था, तो उसको पूरा फिल किया जिससे कि वो भर भर आवाज़ ना आए। तो दोनों में मैंने वही अपना जुगाड़ किया था। बट बहरहाल जो बात है कि ये भर भर आप क्यों कर रहे हैं, एक बार मैं इनको वायरिंग को वापस से करने के बाद मैं इनको चेक करता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ है। तो अभी जब हम सुनेंगे तो मैं आइडिया लग जाएगा कि अंदर इस होल से कहीं पीछे से आवाज़ आ रही है कि यहाँ इनमें से कहीं से आ रही है, या ये जो मेटल का है ये लूज तो नहीं हो गया, इनमें से तो नहीं आ रही है। तो अभी मैंने यहाँ पर ये वायरिंग कर दी है प्रॉपर, और ये स्पीकर की जो सराउंडिंग्स हैं या तो ये वापस से कहीं से अंदर की तरफ से चली गई हैं इनके पीछे से, और या इनके पीछे की जो वायर्स हैं, जो इसके पीछे जो स्पीकर की वायर्स जो कनेक्ट की गई हैं वो थोड़ी इरिटेट कर रही हैं, एक दूसरे को टच कर रही हैं, मे बी पॉसिबल। और दूसरा तो ये स्क्रू लूज हो सकते हैं और स्पीकर हिल सकते हैं। तो मुझे इनको खोल के एक बार चेक करना पड़ेगा।
तो अभी ये मैंने निकाल लिया है। तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि इसकी जो पुरानी रबर जो इन लोगों ने लगाई होगी फैक्ट्री से, ये भी काफ़ी लूज़ हो गई थी अपनी जगह से, तो इसको भी हटा के नया लगाना पड़ेगा। अभी चेक करते हैं कि ये इसमें से क्या साउंड आ रही है कि अंदर से आ रही थी, वो भी पता चल जाता है। ये स्पीकर का कुछ तो नॉइज़ है, इस स्पीकर में थोड़ा इश्यू है, तो मैं इसको डिसोल्डर करके सिर्फ उसका ही चेक करता हूँ कि वो वाइब्रेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वो भी हमें पता चल जाएगा। इसमें भी थोड़ा सा इशू है, बट उतना नहीं जितना उसमें है, तो करना तो दोनों को ही रिपेयर पड़ेगा। तो देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम क्या है, वो मैं भी चेक करता हूँ। ये जो यहाँ लगा हुआ था, इसके पीछे एडहेसिव जो था वो सूख करके टूट सा गया था, उसको मैंने हीट करके धीरे धीरे निकाला। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पे पर्टिकुलरली, देख रहे हो आप आवाज़, इस तरीके का खटखट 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 कर रहा था। और ये जितना भी मैंने ये पहले फिलिंग की थी, इसकी भी एज अभी हो गई है, तो इसको भी मैं वापस से निकाल के दोबारा कुछ और जुगाड़ करता हूँ। और अगर ये सक्सेसफुल रहा तो ही उसमें मेहनत करूँगा, क्योंकि उसमें भी कुछ इशू है। तो अभी पूरा एक दिन बीत चुका है और इसके अंदर से मैंने दोनों स्पीकर्स निकाल लिए थे, दोनों में थोड़ा इशू था, तो ये भी मैंने यहाँ से हटा दिया है। और अभी इसको वापस से फिल करना पड़ेगा, क्योंकि वायर आपस में रैटल हो रही थी पीछे की तरफ से जब वाइब्रेशन बहुत हो रहा था। तो वो किस तरह से उसको हम कवर करेंगे वो भी मैं बताता हूँ अभी। और इसका जहाँ जहाँ से भी पॉसिबल है इसको साफ़ करना, तो वो तो हमें साफ़ कर लेना चाहिए। पहले जब मैंने दिखाया था तो यहाँ पर एक पहले से ही मैंने एक रबर एडेसिव लगा करके इसको सील किया था। मैंने आपको पहले भी कहा था और अभी भी कह रहा हूँ कि ये तरीका बिल्कुल सही तरीका नहीं है किसी भी स्पीकर को रिपेयर करने का। ये बिल्कुल भी आप घर पे ट्राई ना करें। तो मैंने करा क्या है वो बता देता हूँ कि ये इसका जो डस्ट कैप है ये मेटल का, इसको मैंने वापस से हीट गन से हीट करके हल्का सा निकाला और उसके बाद इसको वापस से ढंग से फिल कर दिया और इसको अच्छे से एकदम पूरी तरीके से लॉक कर दिया फ्रंट से। ये जॉइंट होता है, यहाँ से भी लूज हो जाता है अगर ये बहुत लो क्वालिटी का हो, बट ये लो क्वालिटी का है नहीं। बट फिर भी कहीं इसके अंदर से एयर लीकेज हो रहा हो तो इस जॉइंट को भी मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से फिल कर दिया चारों तरफ से कि यहाँ से कुछ ना निकले। तो यहाँ पर ये डार्क पोर्शन है ना, जो ये अभी तो मैंने बहुत अच्छे से इसको फिलिंग कर दी है, बट ये यहाँ से ये उठा हुआ आपको हल्का सा महसूस हो रहा होगा, दिख रहा होगा। तो ये जो है पर्दा जो है यहाँ से नीचे की तरफ से बहुत बुरी तरीके से बेंड हो गया था। तो इसको अब मैंने बहुत अच्छे से फिल कर दिया कि आपस में रबर और ये पर्दा जो है वो टच नहीं हुए। अच्छा, अभी मैंने नया क्या किया है, ये जो कॉइल का जो जॉइंट था स्पाइडर के साथ यहाँ पे, ये थोड़ा सा नॉइस यहाँ से आ रहा था मुझको। जब मैंने कान लगा के सुनने की कोशिश की थी तो मैंने क्या किया कि इसकी कॉइल को भी चारों तरफ से पूरा फेविकोल लगा के भर दिया। अच्छा, अभी वो तो किया ही किया, प्लस स्पाइडर भी यहाँ साइड से चिपकाया जाता है, तो ये स्पाइडर को भी मैंने पूरा फुल कर दिया अपना फेविकोल भर भर के। अभी ये दोनों रेडी हैं और इसको मैं वापस से उसमें पैक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। मैं आपको बताता हूँ कि जो वायर है इसको डालने के बाद इस वायर को अच्छे से फोम से लपेट के, अगर घर में कोई फोम का टुकड़ा पड़ा हो पतला, अक्सर पैकेजिंग के साथ आता है, तो सिर्फ फोम को, कोई आप वो पॉलिथीन का जो वो बबल रैप आता है वो नहीं, फोम जो आता है वो, अगर वो हो तो ठीक है, और अगर वो ना हो तो बाजार में इस तरीके का फोम टेप भी आता है जो कि एक तरफ से फोम होता है और दूसरी तरफ से अडेसिव लगा होता है, तो आप ये भी लगा सकते हो। और अब यही टेप को मैं इसके यहाँ पीछे की तरफ भी लगाने वाला हूँ। इसको आराम आराम से धीरे धीरे लगा लेते हैं। तो इसके बाद लगने के बाद इसको थोड़ा सा अच्छे से प्रेस कर देता हूँ, जिससे कि इसका अडेसिव जो है वो अच्छी तरह से चिपक जाए। तो मैंने पीछे दोनों में रबर लगा दिए। तो ये जो होल से होल मैच करा लिया हमने, जो अगर पुराना होल था तो उसमें हम लगा सकते हैं। बट अभी जब हम इसमें स्क्रू डालेंगे तो हमें ध्यान रखना है कि अगर स्क्रू टेढ़ा जा रहा है तो वो टेढ़ा ना जाए, वो सीधा ही जाए। टेढ़ा होने से क्या होता है, जब हम एक स्क्रू टेढ़ा गया है तो दूसरा स्क्रू जब हम लगाएंगे तो जो इसका जो ये मेटल है
ये बेंड होने लगता है, और ये बेंड होगा तो एक जगह से उठेगा, और उठेगा मतलब एयर वहां से निकलेगी। तो बहुत ही ज्यादा ध्यान में रखने वाली होती है, बहुत छोटी सी बात है और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। होल बड़ा हो चुका हो तो अब वो भी मैं बताता हूँ कि क्या करना है। जैसे कि सपोज अब ये मेरे होल्स हैं जो कि लूज हो चुके हैं, तो अभी हम थोड़ा सा फेविकोल लेंगे, वो इसके अंदर भर देंगे। इसी तरीके से सारे होल्स में हम थोड़ा फिल कर देंगे, और उसके बाद तो वो टेप का एक छोटा वाइट पेपर टेप आता है, जिसको मास्किंग टेप के नाम से भी आप इलेक्ट्रिक स्टोर से या कहीं पे भी जहाँ हार्डवेयर स्टोर हो वहाँ से ले सकते हो। मास्किंग टेप, उसका एक छोटा सा टुकड़ा लेके इस स्क्रू पे चढ़ा लेंगे। टेप इसके ऊपर मैंने कागज का थोड़ा सा चिपका दिया, तो इससे क्या होगा कि अभी जब फेविकोल जो अंदर हमने भरा था वो, और जब ये टाइट होगा तो इसके जो बीच के गैप्स हैं स्क्रू के, वो काफ़ी हद तक फिल हो जाएंगे, और जब वो फेविकोल सूख जाएगा तो ये काफ़ी टाइट हो जाएगा। तो मैंने अपनी ये पूरी वायर को, जो वो फोम वाला टेप था, उससे कवर कर दिया, और वैसे ही मैं इसको भी अभी कवर कर दूंगा। फिलहाल मैं यहाँ पर वो स्क्रूज मैंने जिस तरीके से बताए थे वो करके लगा दिए, और लगाने के बाद इनके ऊपर भी मैंने ये फेविकोल थोड़ा थोड़ा गिरा दिया है, और जिससे कि उधर भी कहीं बाई चांस कोई वो ना रह जाए, एयर गैप। तो आज तीसरा दिन है इसको रिपेयर करते हुए, तो पूरी तरीके से इसको अच्छे से पैक कर दिया फोम से, और ये यहाँ पर अभी सोल्डर हो जाएंगे, और उसके बाद मैं इसकी पैकिंग करूँगा। अभी जैसे कि यहाँ पर ये, इसमें मैंने लास्ट टाइम जब इसको पैक किया था तो यहाँ पर ये डबल साइडेड टेप लगा दिया था, और उसका एक साइड ये छोड़ दिया था, जिससे कि वो जब निकालें तो थोड़ा इजी रहे। लेकिन अभी मैं फ़िलहाल सोच रहा हूँ कि इस बार ये टेप के ऊपर का जो पोर्शन है इसको निकाल दूँ, सोचते कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, बट जस्ट इन केस। तो सोल्डर करने से पहले वायर को यहाँ पर इसको मैं चाहता हूँ कि इनको खोल के और इसको भी एक बार फिर से टाइटली पैक कर दूँ, जिससे कि अगर इसमें कुछ एयर का पास होने का कहीं से भी कोई स्कोप हो तो वो बंद हो जाए। तो मैंने पेंसिल से ये चारों मार्किंग कर दी हैं ऑलरेडी, जिससे कि हमें ये पता रहे कि हमारे होल्स कहाँ पे हैं। तो ये इनके होल्स यहाँ पे लगभग मैच हो गए। अभी मैं इसमें ये वायर्स को सोल्डर करके फिर वीडियो कंटिन्यू करूँगा। तो सोल्डर हमें अपने घर पे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, जो प्रोफेशनल्स हैं उन्हीं से कराना चाहिए। अगर आपको आती है सोल्डरिंग तो ठीक है, नहीं आती है तो बिल्कुल भी ट्राई ना करें घर पे। ये जो मन की खुजली होती है ना, ये सब काम ज़्यादा कराती है। कहीं से आवाज़ ठीक से ना आई तो सब खुजली के लिए ये सब जुगाड़ करने पड़ते हैं। ये सब सिर्फ जुगाड़ हैं, ये कोई सही तरीक़ों में तो नहीं आते हैं। तो अब सारे स्क्रूज लगा लेते हैं। तो अभी ये लास्ट स्क्रू लगाने से पहले मैं आप लोग को फिर से बता रहा हूँ, ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है। मैंने पेपर टेप लगाया है, अंदर फेविकोल भरा है, ये जुगाड़ है। अगर आपको ढंग से चाहिए कि स्क्रू अंदर जाकर के लॉक होए, तो वो लॉक टाइट जैसा एडेसिव जो होता है उस तरीके के एडेसिव बहुत सारे आते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि वुड में लगाने के लिए कौन सा चाहिए, मेटल में लगाने के लिए कौन सा चाहिए। तो ये जैसे अभी वुड में लगा रहे हैं उसके लिए अलग आता है, मेटल का अलग आता है। तो मेरे पास मेटल वाला था तो वो मैंने यहाँ लगाना ठीक नहीं समझा, तो मैंने ये अपना खुद का बनाया जुगाड़ यहाँ पे लगाया है, और इससे मुझे अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। मैंने और भी कई चीज़ों में एक्सपेरिमेंट किया है, तो ये अच्छे से काम करता है। लेकिन ये सिर्फ मेरा जुगाड़ है, मैं ये रिकमेंड नहीं कर सकता किसी को कि आप भी ऐसा करें। हाँ, बट जो बेसिक्स हैं, स्क्रू खोलना, स्क्रू टाइट करना, अंदर रबर लगाना, स्पीकर को कैसे पैक किया, वो सब पैकिंग जो है हमारी इंपॉर्टेंट है। किसी भी सबवूफर में अगर रैटलिंग साउंड आ रहा है तो, और अगर स्पीकर से आ रहा है, जैसे मेरे स्पीकर से बहुत प्रोमिनेंटली आ रहा था, तो वो स्पीकर को मैंने अपने आप से रिपेयर किया। वो हमें खुद से रिपेयर नहीं करना चाहिए, वो हमको किसी प्रोफेशनल से रिपेयर कराना चाहिए, और या फिर नया स्पीकर लाके लगा देना चाहिए। तो अगर आपके सबवूफर में स्पीकर का इशू है तो वापस से बोल रहा हूँ कि या तो आप किसी प्रोफेशनल के पास जाकर के उसको ठीक कराएं, और या फिर पूरा स्पीकर ही चेंज कर दें। तो फाइनली ये पूरी तरह से अभी बन चुका है। इसके ऊपर मैंने मैं खुद ही हंस रहा हूँ कि मतलब मैंने इन स्क्रूज के ऊपर भी फेविकोल लगा दिया, क्योंकि मुझे लग रहा था कि कहीं गलती से भी इनमें से एयर नहीं आ जाए। वेल एनीवेज, जो ये था अभी ये पूरा रिपेयर हो गया है मेरे एंड से। अब इसकी टेस्टिंग करनी है।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। जितना रिपेयर मैंने इसको कर दिया, इस जो पुराने स्पीकर जिनकी हालत आपने देखी थी कि क्या थी, उससे ज़्यादा बेहतर तो अभी ये हो नहीं सकता। और अगर इससे ज़्यादा बेहतर मुझे इसे करना है तो ऑब्वियसली मुझे स्पीकर्स के पर्दे वगैरह चेंज करने पड़ेंगे, या पूरा ही चेंज कर देता हूँ स्पीकर्स को। तो अब साथ ही साथ इसके वो यामाहा वाले सबवूफर की भी रिसर्च मेरी चल रही है कि किस तरह से उसे रिपेयर किया जा सकता है। बहुत उस पर मैंने अभी R&D कर ली है ऑलरेडी। मैं उसके एक पॉइंट पे तो पहुंच गया हूं कि मुझे ये तो समझ में आ गया है कि उसका एक्चुअल इशू क्या है। तो जैसे ही वो रिपेयर होता है वैसे ही उसका भी वीडियो में डालता हूं। यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया करके नीचे लाइक के बटन को जरूर दबा दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।